एक लड़की बारिश आने की वजह से नहर में डूबने लगती है। वहीं पर बैठी हुई एक बिल्ली उसको देख लेती है। बिल्ली ने उससे उसकी छोटी बेटी को ले लिया और उसको अपने साथ अपने घर पर ले गई। फिर उसको प्यार करने लगी और उसको सुलाने लगी। लेकिन उसको एक आदमी देख लेता है। वह बिल्ली को डंडे से मारता है और उससे उस बच्चे को छीन कर ले जाता है। बिल्ली बेचारी रोती तड़पती वहां से भाग जाती है। एक बंदर बिल्ली को इस हालत में देख लेता है। बारिश के मौसम में वो बिल्ली को दिलासा देता है और उसको अपने साथ उठा कर ले जाता है। वो बिल्ली के जख्मों पर दवा लगाकर उस पर पट्टी कर देता है और उसको पेड़ से फल भी खिलाता है।